Driving on that SD until my lungs are broken, bruh. टाइम है अभी 3:35 और 3:36 हो गया है। सो अभी जस्ट उठा हूँ, उठ के अभी जस्ट फ्रेश होके अभी आपसे बात कर रहा हूँ। तो इससे पहले उठ गया था बस ब्रेकफास्ट करने के लिए, सुबह को ब्रेकफास्ट करके फिर से मैं सो गया था बिकॉज कल बहुत ज़्यादा थक गया था। सो अगर आपने कल का व्लॉग नहीं देखा तो आई बटन में क्लिक करके आप देख सकते हैं। आज ज़्यादा कुछ घूमने का प्लान नहीं है बिकॉज प्लान था, बिकॉज वेदर तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसीलिए एराकू वैली आज जाने का प्लान नहीं है और मूड भी नहीं है आज, बहुत ज़्यादा कल थक गया था ना इसलिए। सो अभी बाहर निकलते हैं, अपना बाइक को अभी थोड़ी सी लूप करेंगे बिकॉज कल बहुत बारिश हो रहा था और मैंने लूप लास्ट टाइम में नहीं किया था, सोचा कि होटल जाके फिर बाद में करूँगा। सो अभी बाइक को लूप करते हैं और घूमते हैं वाइजैक। कल ही मैंने बताया था यहाँ पे कुछ, यहाँ का ट्रैफिक का कुछ अलग ही सीन है। तो बहुत ही हम जैसे लोगों को बहुत केयरफुली चलाना पड़ता है बिकॉज़ हमको सिग्नल की आदत है। तो टॉप में अभी आपको दिखाई दे रहा होगा वो वहाँ पे लिखा हुआ है कैलाशगिरी, थोड़ी आगे जाने में आपको ज़्यादा अच्छी तरह से दिखाई देगा। और मेरा गला भी थोड़ा सा बैठ गया है, बहुत ज़्यादा भीग गया था इसीलिए। तो इस बार वाइजैक एक्सप्लोर करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा बिकॉज़ इस बार वाइजैक में स्टे बहुत कम है। मतलब आज का ही स्टे मैंने लेके आया था, मगर अभी देखता हूँ कल का स्टे मिलता है कि नहीं। मिल जाएगा तो रुक जाऊँगा, इसमें कौन सी बड़ी बात है। सो ये बीच रोड है बेसिकली। नाइट में तो एक बार आना ही पड़ेगा। भी गूगल आंटी बोल रहा है कि कहाँ से जाना पड़ेगा। वो देखो वुडा कैलाशगिरी पार्क, बोड़ा ऊपर एकदम हॉलीवुड की तरह लिखा हुआ है वुडा कैलाशगिरी। वो वहाँ से एकदम केबल कार आती है, वहाँ से अभी कैमरा में शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा मगर मुझे दिखाई दे रहा है। वहाँ से केबल कार नीचे होती वो वहाँ पे जाता है। टाइम नहीं है वरना जाता फिर। देखा है यहाँ पे ट्रैफिक का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं से कोई भी आ जाता है, बस आपको केयरफुल रहना पड़ता है कोई आके आपको ठोक ना दे। बिकॉज यहाँ पे ऐसा कोई रूल ही नहीं है ना कि आपको अब सिग्नल है आपको रुकना पड़ेगा, वो घुस जाएगा, वो चला ही जाएगा। आप रुको तो अच्छा, नहीं रुको तो ठोक दो उसको। कैलाशगिरी का ये है एंट्रेंस शायद। ऊपर वो देखो केबल कार की अभी कार खड़ी हुई है, वहाँ से होके अभी ऊपर जाएगा। और मेरा राइट साइड में वो देखो बे ऑफ बंगाल, जिसमें आज साइक्लोन आने की संभावना है। यहाँ पे नहीं, बेसिकली वो उड़ीसा में। तो यहाँ का रोड जो है वो बहुत ही ब्रॉड है और एकदम सिंगल लेन रोड है। और सब रोड अभी 2 लेन रोड है और जाने का एक अलग, आने का एक अलग। सो ये दिस इज़ द गुड थिंग, बहुत ही अच्छा है ये। सो अभी ऋषिकोंडा बीच जाना पड़ेगा हमको, राइट साइड की तरफ जाना है। बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है यार, बहुत ज़्यादा। एक दिन तो स्टे तो यहाँ पे लेना ही पड़ेगा। इतना ब्यूटीफुल प्लेसेस को मिस कैसे कर सकते हैं हम। सो ये इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क, मतलब वाइजैक का जू है ये।
और मैंने सुना है ये जू बहुत बड़ा है, कम से कम 1 लाख स्क्वायर फीट की जगह से बना हुआ है ये। सो अभी ऋषिकोंडा बीच में आ चुका हूँ। ये देखो ऋषिकोंडा बीच, अभी ये रहा सी और ये पूरा बीच है, तो पूरा एकदम रेत पड़ा हुआ है। दीघा में जैसा उससे एकदम पूरा अलग है, बिकॉज वो अलग बीच है, ये अलग बीच है। तो ये बीच बहुत ही अच्छा है और ये प्लेस भी बहुत अच्छा है, बिकॉज ये प्लेस यू कर्व करके है। तो उस तरफ भी पीछे माउंटेन जो है वहाँ पे भी दिखाई दे रहा है और पीछे भी दिखाई दे रहा है। सो अभी उस तरफ चलते हैं। अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ भट्टा है, तो यहाँ पे ब्लॉग अच्छी तरीके से आएगा नहीं। और यहाँ पे बहुत ज़ोर से अभी हवा चल रही है, इसीलिए साउंड शायद इतना अच्छा नहीं आएगा। तो उस तरफ चलते हैं, फिर आपसे बात करते हैं। आज सुबह से वेदर एकदम बहुत गंदा वाला वेदर है, इसीलिए सुबह से ही कुछ ज़्यादा जगह पे घूम नहीं पाया। इसीलिए मैं भी लेट उठा था, मतलब कम से कम 2 बजे उठा था आज। मतलब सनी वेदर होता तो बहुत जगह में जाने का प्लान था, बट क्या करें यार, सब ऊपर वाले के हाथ में, हम क्या करें। तो गाइस लुक एट द व्यू। यहाँ से अभी ऋषिकोंडा बीच कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और पीछे आर के मतलब रामकृष्ण बीच में भी बैठा हुआ हूँ और अभी मेरा बाजू में ही है जो सबमरीन और एयरक्राफ्ट का जो म्यूजियम है। I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. देखा जाए तो अभी म्यूज़ियम में जाने का टाइम है, सो लेट्स गो। सो ये रहा TU-142 विमान केंद्रालय। ये बेसिकली एंट्री है, तो देखते हैं आगे अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। अंदर तो बहुत कुछ है, आपको एक एक करके दिखाते हैं। इक्विपमेंट जोन, जितने भी इक्विपमेंट रहता है, मतलब सब कुछ यहीं पर है। और ये है टार्बो जनरेटर, जो हमारे कार में होता है ना टार्बो, वैसा ही है, बस थोड़ा सा बड़ा है। गाइस दिस इज़ द इंजन, ये एयरक्राफ्ट का ये पूरा इंजन है। तो आप देख ही सकते हैं कितना बड़ा इंजन है एयरक्राफ्ट का। टायर की साइज़ का मेरा यहाँ तक का एक टायर का साइज़ बहुत ही बड़ा टायर है, ये बहुत ही वेट। बाहर से एयरक्राफ्ट ऐसा दिखता है। अभी रात की 10:36 हो रहा है और बहुत ज़्यादा मैं थक गया हूँ। सो आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, एंड सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। जो लोग नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और लाइक दबा के जाओ। लाइक मैंडेटरी है सभी के लिए, लाइक के पास में जो डिसलाइक वो नहीं, सिर्फ लाइक दबा के जाओ। सो टेक केयर एंड बाय बाय, सी यू माय नेक्स्ट वीडियो। But if you close your eyes